ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ରାଇଟରର ଏହି ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ବିଷୟରେ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଶିଖି ଯାଇଥିବ। ରାଇଟର 3 ଏଇଠାରେ ଶେଷ ହେଲା। ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ ଏବଂ ତାପରେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷା ତରଫରୁ ତୁମ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଲିଖିତ ପରୀକ୍ଷା କରାଯିବ। ତୁମେ ରାଇଟର 3 ମଡ୍ୟୁଲରେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲ ଆଜି ସେହି ଅପସନରୁ କିଛି ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ମାକ୍ରୋଜ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ମାକ୍ରୋଜର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ମେସେଜକୁ ରେକର୍ଡ କରିପାରିବ ଯାହା ତୁମକୁ ବାରମ୍ବାର ଟାଇପ୍ କରିବା ପାଇଁ ହୋଇପାରେ। ତାପରେ ତୁମେ ତାହାକୁ ଯେକୌଣସି ସମୟରେ ତୁମର ଯେକୌଣସି ପେଜରେ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ କଷ୍ଟମାଇଜ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? କଷ୍ଟମାଇଜର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ମେନୁ ବାର୍କୁ କଷ୍ଟମାଇଜ କରିପାରିବ ଏବଂ ଏହାର ବିଭିନ୍ନ ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକୁ କଷ୍ଟମାଇଜ କରିପାରିବ। ତୁମେ ତୁମ ନିଜ ନାମରେ ମଧ୍ୟ କଷ୍ଟମାଇଜ କରି ଗୋଟିଏ ମେନୁ ତିଆରି କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଟୁଲ୍ ବାର୍ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଏହାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ କେଉଁ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଗୁଡ଼ିକ ରହିଥାଏ ଯାହାକୁ ତୁମେ ବ୍ୟାକ୍ ସ୍ପେସ୍ କିମ୍ବା ଡିଲିଟ୍ କି ଦ୍ୱାରା ହଟାଇ ପାରିବ ନାହିଁ? ଏହିଗୁଡ଼ିକୁ ନନ୍ ପ୍ରିଣ୍ଟିଂ କ୍ୟାରେକ୍ଟର କୁହାଯାଏ ଏବଂ ତୁମେ ଯେତେବେଳେ ଏହିଗୁଡ଼ିକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବ ସେହିଗୁଡ଼ିକ ତୁମ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ଦେଖାଯିବ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ପ୍ରିଣ୍ଟ କରିବ ଏହା ପ୍ରିଣ୍ଟ ହେବ ନାହିଁ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଫିଲ୍ଡ ନେମ୍ରୁ ସେଡିଂକୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ? ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ତୁମର ପେଜରେ ଫିଲ୍ଡ ନେମ୍ ବ୍ୟବହାର କରିବ ଯେପରିକି ଡେଟ୍, ଟାଇମ୍, ଅଥର୍ ଇତ୍ୟାଦିକୁ ଇନସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ସେତେବେଳେ ସେଥିରେ ସେଡିଂ ଆସିବ ଏବଂ ତୁମେ ସେଡିଂକୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ଫିଲ୍ଡ ସେଡିଂର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ସିଲେକ୍ସନ୍ ମୋଡ୍ ଏବଂ ବ୍ଲକ୍ ଏରିଆ ସିଲେକ୍ସନ୍ ମୋଡ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ସିଲେକ୍ସନ୍ ମୋଡ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଯେତେବେଳେ ଟେକ୍ସଟକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବ ସେତେବେଳେ ଏହା କେବଳ ଲାଇନ୍ ହିସାବରେ ହିଁ ସିଲେକ୍ଟ ହେବ ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ବ୍ଲକ୍ ଏରିଆର ବ୍ୟବହାର କରିବ ସେତେବେଳେ ଏହା ଟେକ୍ସଟ ହିସାବରେ ହିଁ ସିଲେକ୍ଟ ହେବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଅଟୋ ଟେକ୍ସଟର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଅଟୋ ଟେକ୍ସଟର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଗୋଟିଏ ଥର ଟାଇପ୍ କରିବ ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏହାକୁ ବାରମ୍ବାର ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ସେତେବେଳେ ତୁମେ ତାହାକୁ ଗୋଟିଏ ସର୍ଟକଟ୍ ଦ୍ୱାରା ତାହାକୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ତୁମେ କିପରି ଲୁଚାଇ ପାରିବ? ସର୍ଟକଟ୍ ମାଧ୍ୟମର ବ୍ୟବହାର କରି ଏହାକୁ ଲୁଚାଇବା ପାଇଁ ହେଲେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ର ଡାହାଣ ପାଖରେ ଥିବା ଡ୍ରପ୍ଡାଉନ୍ ବଟନ୍ ଉପରେ ତୁମକୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ। ତୁମକୁ ତାପରେ କ୍ଲୋଜ୍ ଅପସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଲୁଚିଯିବ। କ'ଣ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ନେଭିଗେଟର୍ର ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ତୁମ ଫାଇଲରେ କ'ଣ ସବୁ ଆକ୍ଟିଭ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ଚାଲୁ ଅଛି ତାହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ନେଭିଗେଟର୍ ତୁମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ଯଦି ତୁମେ କିଛି ଚିତ୍ର ଇନସର୍ଟ କରିଛ ଏବଂ ତୁମେ ତାହାକୁ ଗଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ତେବେ ତୁମେ ନେଭିଗେଟର୍ ଦ୍ୱାରା ତାହାର ସୂଚନା ପାଇପାରିବ। ସେହିପରି ତୁମେ ଟେବୁଲ
चित्र हाइपरलिंक सेक्शन इत्यादि को तुमर फाइल रे इंसर्ट करी परिबो एवं सही गुड़िक गणी परिबो मध्य। आसो वर्तमान आजिरो क्लास आरंभ करिबा। तुम्हें तुमर कंप्यूटर ऑन करो एवं तुमर राइटर फाइल को ओपन करो। वर्तमान तुमको देखा जाइथिबा पाराग्राफ को टाइप करो। तापरे तुमको दिया जाइथिबा पाराग्राफ रे आगरो होइथिबा फॉर्मेटिंग भली तुम्हें किपरी समान फॉर्मेटिंग करिबो देखाओ। जदि तुमको एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सीखो। वर्तमान पाराग्राफ को फॉर्मेटिंग करिबा पई प्रथमे पाराग्राफ को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग टूल बारे थिबा फॉन्ट साइज ऑप्शन पाखो को नै इठारे क्लिक करो एवं इठारे गोटिए साइज को सिलेक्ट करो। या द्वारा तुम्हारा फॉन्ट रो साइज बड़ होई जिवो। या परे बोल्ड ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। या परे तुम्हारा कर्सर फॉन्ट स्टाइल ऑप्शन पाखो को नहीं क्लिक करो एवं एठारो गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो। एबे तुम्हारा पाराग्राफ रे अलाइनमेंट सेट करिबा पई एठारे जस्टिफाई अलाइनमेंट को क्लिक करो। एबे तुम्हारा पाराग्राफ को अलग अलग भाग रे तुम्हें भाग करि परिबो जो बोले एठारे वीडियो रे देखा जाइछि। एठारे क्लिक करी एंटर बटन प्रेस करो एवं एठारे क्लिक करो एवं एंटर बटन प्रेस करो। या द्वारा तीनोटी भाग रे भाग होई जिवो। एबे प्रथम दुईटी लाइन को सिलेक्ट करो। या परे तुम्हारा कर्सर को फॉन्ट कलर ऑप्शन पाखो को नहीं क्लिक करो एवं एठारो गोटे कलर को बाछो। तापरे तुम्हारा कर्सर नंबरिंग ऑप्शन पाखो को नहीं क्लिक करो। या द्वारा एठी नंबर आसी जिवो तुम्हें देखि परिबो। एबे सेई परी परवर्ती दुईटी लाइन को सिलेक्ट करो एवं याकु अंडरलाइन करो जो भाई वीडियो देखा जाइछि। तापरे हाइलाइटिंग ऑप्शन को जाई गोटे कलर को सिलेक्ट करो। तापरे एठारे द्वितीय दुईटी लाइन को सिलेक्ट करो एवं एथिरे बुलेट इंसर्ट करिबा पई बुलेट ऑप्शन को जाई क्लिक करो। या द्वारा बुलेट एथिरे इंसर्ट होई जिवो। या पर सेई परी शेष दुईटी लाइन को सिलेक्ट करो। या परे बैकग्राउंड कलर ऑप्शन को जाई क्लिक करो एवं एठारु जे कोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करो। या द्वारा एथिरे बैकग्राउंड कलर आसी जिवो। एई परी भाबरे तुमे पाराग्राफ रे फॉर्मेटिंग करि परिबो। वर्तमान जाओ एवं सेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करी एही पाराग्राफ को दुईटी भाग रे भाग करो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान सेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें संपूर्ण पाराग्राफ को सिलेक्ट करो। तापरे इंसर्ट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक करो। या परे सेक्शन ऑप्शन को क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जे उतरे प्रथम ऑप्शन रहिछ सेक्शन। एटा तुम्हें नुआ सेक्शन पई तुम्हें नाम दे परिबो जे भली वर्तमान वीडियो रे एठारे कंप्यूटर शिक्षा टाइप करा जाइछि। या पर एठारे कॉलम ऑप्शन को क्लिक करो। तुम्हें एठारे क्यों प्रकार कॉलम चाहुचो केतोटी कॉलम चाहुचो ता एठारे सिलेक्ट करि परिबो जेंबळी वीडियो रे एठारे दुईटी कॉलम को सिलेक्ट करा जाइछि।
किंबा अप एरो की किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी तुम्हें आपको बढ़ाई परिबो किंबा कमाई परिबो किंबा एठारु सिलेक्ट करी परिबो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी एवं तहार प्रीव्यू एठारे तुम्हें देखी परिबो। एबे एठारे तुम्हें विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही छी स्पेसिंग दे परिबो दुईटी कॉलम मझेरे जो भली वीडियो रे देखा जाई छी एवं एवरी डिस्ट्रीब्यूट कंटेंट्स टू ऑल कॉलम या को तुम्हें क्लिक करी परिबो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी सेपरेटर लाइन को एट तुम्हें सिलेक्ट करी परिबो जार विड्थ छोटो कम बेसी को सिलेक्ट करी परिबो एवं हाइट सिलेक्ट करी परिबो एठारे अप एरो की किंबा डाउन एरो की को व्यवहार करी एवं एठारे केउ जागा रे तुम्हें देवा पई चाहौचो सेपरेटर लाइन सेंटर रे किंबा ऊपर रे किंबा तळ रे सिलेक्ट करी परिबो तापरे इंडेंट ऑप्शन को जाई तुम्हें इठारे स्पेस दे परिबो बिफोर सेक्शन एवं आफ्टर सेक्शन बिफोर सेक्शन रे बाम पाखरे स्पेस आसीबो मार्जिन एवं टेक्स्ट मध्य रे आफ्टर सेक्शन रे टेक्स्ट एवं मार्जिन मध्य रे डाण पाखरे स्पेस आसीजिबो सेई परी बैकग्राउंड ऑप्शन को जाई तुम्हें इठारे बैकग्राउंड कलर को परिवर्तन करी परिबो जे कोनसी कलर को सिलेक्ट करी ए भली भाबरे तुम इच्छा मुताबिक जे कोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करी परिबो एवं फुट नोट किंबा एंड नोट मध्य इंसर्ट करी परिबो एबे एठार तुम्हें रीसेट करी परिबो किंबा इंसर्ट करी परिबो एबे इंसर्ट ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें करितिबा फॉर्मेटिंग अनुजाई जेउ भली सेक्शन व्यवहार करितिलो ता एठारे आसी जाई छी एई भली भाबरे तुम्हें सेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान गोटिए टेक्स्ट फ्रेम इंसर्ट करो एवं ताहा मध्य रे किछि टाइप करो टेक्स्ट फ्रेम रो भितरे बैकग्राउंड कलर को तुम्हें किपरि परिवर्तन करिबो देखाओ एवं एहार बॉर्डर उपरे मध्य गोटिए हाइपरलिंक लगाओ जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान टेक्स्ट फ्रेम रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इंसर्ट मेनू को लेकिन जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो यहाँ पर एठार थिबा फ्रेम ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नियो एवं गोटे थर क्लिक करो एठार तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जो थे तुम्हें देखि पारिबो एठारे प्रथम टाइप रही जो थे साइज एठारे तुम्हें विड्थ सिलेक्ट करि पारिबो जो थे तुम्हें विड्थ रे रिलेटिव किंबा ऑटोमेटिक सिलेक्ट करि पारिबो हाइट सिलेक्ट करि पारिबो इठारे रिलेटिव किंबा ऑटो साइज इठारे तुम्हें सिलेक्ट करि पारिबो एबोले बाबरे एवं इठारे पोजीशन रे तुम्हें हॉरिजॉन्टल रे सेंटर सेंटर लेफ्ट राइट तुम्हें इठारे सिलेक्ट करि पारिबो सेई परी वर्टिकल ले इठारे टॉप बॉटम सेंटर इठारे सिलेक्ट करि पारिबो जो बळे इठारे सेंटर सिलेक्ट करा जाय छी एवं हॉरिजॉन्टल रो पैराग्राफ एरिया पर्यंत किंबा पैराग्राफ टेक्स्ट एरिया पर्यंत या सिलेक्ट करि पारिबो इठारे ड्रॉप डाउन आइकन को व्यवहार करी हॉरिजॉन्टल रे सेंटर एवं पैराग्राफ एरिया भितरे इठारे पोजीशन दे पारिबो केउठारे रखिया पई चाहौछ सेई भळी परवर्ती रही छी ऑप्शन इठारे तुम्हें नाम दे पारिबो जो टेक्स्ट फ्रेम तयारी करूछ तार नाम इठारे तुम्हें दे पारिबो परवर्ती ऑप्शन रही छी रैप इठारे तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट फ्रेम एवं मार्जिन मध्ये स्पेस दे पारिबो जो भली विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही तुम्हें देखि पारछ बिफोर आफ्टर
parallel इधर तुम्हें सिलेक्ट करी परिवो परवर्ती ऑप्शन रही ची हाइपरलिंक इधर तुम्हें ब्राउज करी परिवो किंबा तुम्हें इधरे कौनसी यूआरएल सीधा सड़क इधरे एंटर करी परिवो मध्यम जो भले इधरे www.computershiksha.org टाइप करा जाए ची ये बोले तुम्हें इधरे कौनसी यूआरएल को सीधा सड़क एंटर करी परिवो एवं इधरे नेम जगारे तुम्हें एथिपाई किसी नाम मध्यम दे परिवो जहाँ द्वारा यही यूआरएल सीधा सड़क ओपन हेबो से परी परवर्ती ऑप्शन रही ची बॉर्डर इधरे तुम्हें कौन सी गोटे बॉर्डर को सिलेक्ट करी परिवो इधरे चारी पाखरे तुम्हें बॉर्डर को दे परिवो एवं बॉर्डर स्टाइल तुम्हें इधर सिलेक्ट करी परिवो विभिन्न प्रकार इधर स्टाइल रही ची तुम्हें देखी परिवो तुम इच्छा मुताबिक जेकोनसी गोटे स्टाइल बाछी परिवो एवं स्पेस तुम्हें केउठार दबा पई चाहौछ एवं केते देबा पई चाहौछ एटु सिलेक्ट करी परिवो कलर तुम्हें इठार सिलेक्ट करी परिवो मध्य कलर ऑप्शन रो जे बले वीडियो रे इठार गोटे कलर सिलेक्ट करा जाय छी एबले बारे तुम इच्छा मुताबिक गोटे कलर इठार सिलेक्ट करी परिवो सेहि परि परवर्ती ऑप्शन रही छी बैकग्राउंड एठार तुम्हें बैकग्राउंड कलर को बाछी परिवो तुम्हारा इच्छा मुताबिक एठारे ग्राफिक ऑप्शन को जाई किंबा कलर ऑप्शन को जाई तुम एठारु जे कोनसी गोटे कलर को तुम इच्छा मुताबिक बाछी परिवो एबले बाबा गोटे कलर को सिलेक्ट कर या परे परवर्ती ऑप्शन रही छी कलम तुम्हें केतोटी कलम रे ताकू पाइबा पई चाहूछो एवं परवर्ती ऑप्शन रही छी माक्रो एबे ओके ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखी परिबो इठारे टेक्स्ट फ्रेम आसी जाई छी एवं या को तुम्हें चाहूतिबा जागा को नहीं परिबो एवं इठारे तुम्हें देखी परिबो या को बड़ा करबा पई तुम्हें यहाँ पाखर थिबा सबुज बिंदु को क्लिक करी या को बड़ा करि परिबो जो भाई वीडियो रे देखा जाई छी या को बड़ा करी परिबो एबले बाबरे एवं तुमे चाहौतिबा स्थान को या नहीं रखी परिबो एवं तुमे एहा मध्य रे किछ टेक्स्ट मध्य टाइप करी परिबो एवं हाइपर लिंक को मध्य ओपन करी परिबो एबले बाबरे तुमे इठारे किछ टेक्स्ट मध्य टाइप करी परिबो जो भले वीडियो रे इठारे टाइप करा जाई छी एबले बाबरे तुम्हें इठारे टेक्स्ट मध्य टाइप करी परिबो एवं हाइपर लिंक जहाँ दे छो ताकु मध्य इठारे क्लिक करी तुम्हें ओपन करी परिबो एथिपाई कंट्रोल बटन को प्रेस करी माउस किंबा टचपैड रा बामो बटन को क्लिक करी तुम्हें याकु ओपन करी परिबो एही परि भाबरे तुम्हें टेक्स्ट फ्रेम ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो तापरे तुम्हें फुट नोट एवं एंड नोट को किपर इनसर्ट करिबो देखाओ जदि तुमको सहाय्य आवश्यक तेबे एही वीडियो को देख वर्तमान फुट नोट एवं एंड नोट व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर सही जगह रे रख जेउठारे तुम्हें फुट नोट को इनसर्ट करिया पई चाहूछो एबे एथि पई प्रथमे फाइल मेनू को जाओ तापर न्यू ऑप्शन को जाई टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ऊपर क्लिक कर गोटे नुआ राइटर फाइल ओपन होई जिवो वर्तमान एठारे फुट नोट को इनसर्ट करिबा पई प्रथमे इनसर्ट मेनू को जाओ तापर फुट नोट ऊपर क्लिक कर एठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें देखि परिबो नंबरिंग रे ऑटोमेटिक सिलेक्ट होई छि एवं टाइप रे फुट नोट सिलेक्ट होई छि एबे एठारे ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखि परिबो एठारे फुट नोट आसी जाई छि एवं ता पई
କିଛି ଟେକ୍ସଟ ଲେଖିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଆସିଛି। ତୁମେ ଏଠାରେ କିଛି ଟେକ୍ସଟ ଲେଖିପାରିବ କିମ୍ବା କପି କରି ପେଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏହା ଉପରେ କର୍ସର ନେବ, ଏଠି ଗୋଟେ ହାତ ଚିହ୍ନ ଆସିବ, ଏହା ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ତୁମେ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ଫୁଟନୋଟ୍କୁ ଲଗାଇଥିଲ ସେଇ ଜାଗାକୁ ତାହା ଯିବ। ଏବଂ ପୁନର୍ବାର ଯଦି ସେଇଠାରେ ତୁମେ ତୁମର ହାତ ଚିହ୍ନକୁ ନେଇ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛ, ଏହା ଫୁଟନୋଟ୍ରେ ଲେଖିଥିବା ଟେକ୍ସଟ ପାଖକୁ ଆସିଯିବ। ସେହିପରି ପୁନର୍ବାର ଇନସର୍ଟ ମେନୁକୁ ଯାଅ ଏବଂ ଫୁଟନୋଟ୍ ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ଏଠାରେ ଯେଉଁ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଏଠାରେ ନମ୍ବରିଂ ଜାଗାରେ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ଏଇଠାରେ ଥିବା ଛୋଟ ବକ୍ସଟିକୁ କ୍ଲିକ୍ କର, ଏଠାରେ ଗୋଟେ କିବୋର୍ଡ ଓପନ୍ ହେବ। ଏଇଠାରୁ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ସ୍ପେଶାଲ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ଏଠାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିପାରିବ, ଯେକୌଣସି କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ। ଏଠାରେ ଗୋଟେ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏଭଳି ଗୋଟେ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ ଓକେ ବଟନକୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ଏହାପରେ ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଓକେ ବଟନକୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଠାରେ ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍ ଇନସର୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି। ଏବଂ ତୁମେ ଯଦି ଚାହିଁବ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ଫାଇଲରୁ ତୁମେ କୌଣସି ଟେକ୍ସଟକୁ କପି କରି ଏଇଠାରେ ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍ରେ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଏଠାରେ ପେଷ୍ଟ କରାଯାଇଛି। ଏବଂ ତୁମେ ଯେତେବେଳେ ତୁମର କର୍ସରକୁ ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍ ପାଖକୁ ନେବ, ଗୋଟେ ଛୋଟ ହାତ ଚିହ୍ନ ଆସିବ, ଏହା ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ଏହା ତୁମେ ଲଗାଇଥିବା ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍ ପାଖକୁ ଯିବ। ଏବଂ ସେଠାରେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ପୁନର୍ବାର ତୁମେ ଲେଖିଥିବା ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍ ଟେକ୍ସଟ ପାଖକୁ ଆସିଯିବ। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଫୁଟ୍ ନୋଟ୍ ଏବଂ ଏଣ୍ଡ ନୋଟ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏବେ ତୁମେ ମ୍ୟାକ୍ରୋକୁ କେମିତି ରେକର୍ଡ କରିବ ଦେଖାଅ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି, ତେବେ ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମ୍ୟାକ୍ରୋଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର କର୍ସରକୁ ଟୁଲ୍ସ ଅପ୍ସନ୍କୁ ନେଇ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ଏଠାରେ ମ୍ୟାକ୍ରୋଜ୍ ପାଖକୁ ତୁମର କର୍ସର ନିଅ। ତାପରେ ଏଠାରେ ରେକର୍ଡ ମ୍ୟାକ୍ରୋ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ବକ୍ସ ଆସିଛି, ଯେଉଁଥିରେ ରେକର୍ଡ ମ୍ୟାକ୍ରୋ ଏବଂ ଷ୍ଟପ୍ ରେକର୍ଡିଂର ଅପ୍ସନ୍ ରହିଛି। ଏବେ ଯଦି ତୁମେ କିଛି ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫ ଟାଇପ୍ କରୁଛ, ଯେଉଁଭଳି ଯଦି ଏଠାରେ କୌଣସି ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫ ଟାଇପ୍ କରୁଛ କିମ୍ବା ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ଟେକ୍ସଟ ଟାଇପ୍ କରୁଛ ଏବଂ ତାହାକୁ ଭବିଷ୍ୟତରେ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ, ତେବେ ଏଇଠାରେ ଟାଇପ୍ କରିଥିବା ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫ ବର୍ତ୍ତମାନ ରେକର୍ଡ ହେଉଛି। ତେଣୁ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କରିପାରିବ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କରାଯାଇଛି ଏଭଳି ଭାବରେ ଏଠାରେ ତୁମେ ଟାଇପ୍ କରିପାରିବ, ଦିସ୍ କ୍ଲାସ୍ ଇଜ୍ ବିଙ୍ଗ କଣ୍ଡକ୍ଟେଡ୍ ଅଣ୍ଡର ଦ ଏଜିସ୍ ଅଫ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷା। ଏଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ କିଛି ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫ ଟାଇପ୍ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର କର୍ସରକୁ ନେଇ ଷ୍ଟପ୍ ରେକର୍ଡିଂ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଏଇଠାରେ ତୁମେ ମ୍ୟାକ୍ରୋର ନେମ୍ ଦିଅ, ଯେଉଁ ନାମରେ ତୁମେ ସେଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ଏଭଳି ଭାବରେ ଏଠାରେ ଗୋଟେ ନାମ ଦିଅ, CS ଅଣ୍ଡରସ୍କୋର ୱାନ୍ ଯେଉଁଭଳି ଦିଆଯାଇଛି ଏଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ କିଛି ନାମ ଦେଇପାରିବ। ତାପରେ ସେଭ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ତୁମେ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ଏହାକୁ ପୁନର୍ବାର ପାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ସେଇଠାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିପାରିବ। ଏବେ ତୁମେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ ତୁମର କର୍ସର ନିଅ, ତାପରେ କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ଏଠାରେ ନ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଇ ଟେକ୍ସଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ନୂଆ ଫାଇଲ୍ ଆସିଯିବ। ଏଇଠାରେ ମ୍ୟାକ୍ରୋରେ ରେକର୍ଡ ହୋଇଥିବା ଲାଇନ୍କୁ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏଠାରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଟୁଲ୍ସ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ଏଇଠାରେ ମ୍ୟାକ୍ରୋଜ୍ ପାଖକୁ ତୁମର କର୍ସର ନିଅ।
एबे इठारे ऑर्गेनाइज मैक्रोज ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो तापरे ओपन ऑफिस बेसिक ऊपर क्लिक करो एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हें जे नाम रे मैक्रो सेव करितलो ताइटर आसीछि एबे रन ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें जे लाइन को टाइप करितलो ताहा इठारे आसी जाइछि एही बोली भाबरे तुम्हें मैक्रोज ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो वर्तमान तुम्हें फाइंड ऑप्शन व्यवहार कर एवं केस ऑप्शन रो एग्जैक्ट मैच रो सहाय्य रे जाओ एवं किछि शब्द को रिप्लेस करो एवं तापरे तुम्हें टेक्स्ट वाइज पूरा पाराग्राफ को फॉर्मेटिंग केमिति करिबो देखाओ जदि तुमको किछि असुविधा होछि तबे तुम्हें वीडियो को देखो एवं सीख वर्तमान फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को एडिट मेनू को ने क्लिक करो या परे एठारे फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन को क्लिक करो तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एबे एठारे सही शब्द को खोजो जा को तुम्हें खोजिया पई चाहौछो ताइठे टाइप करो एवं प्रथमे मैच केस को इठारे अनसिलेक्ट करो एबे इठारे छोट अक्षर THER टाइप करो तापरे फाइंड ऊपर क्लिक करो एबे याकु यस करो तुम्हें देखि परिबो इठारे तुम्हारे फाइल ले जेउ जगह रे देयर लेखा जाय छी ता हाइलाइट हेउ छी एवं एथिरे प्रथम अक्षरटी बड़ अक्षर अटे एबे याकु क्लोज कर दियो तुम्हें देखि परिबो यार प्रथम अक्षरटी बड़ अक्षर थिला एबे पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ एवं फाइंड एंड रिप्लेस ऊपर क्लिक करो एबे इठारे मैच केस ऊपर क्लिक करो एबे तुम देखि परिबो इठारे छोट अक्षर रे THER लेखा जाय छी एबे फाइंड ऊपर क्लिक करो तापर इठारे यस ऊपर क्लिक करो देखि परिबो इठारे कोनोसी शब्द आसु नाही बोली इठारे ऑप्शन देखाउ छी कारण तुमको जणेखिया पई चाहिबो तुम्हें जे शब्द टाइप करी छ ता छोट अक्षर रे रही थिला एवं तुम्हें सिलेक्ट करी छ मैच केस अर्थात तुम्हें जो शब्द खोजिबा पई चाहू छ तार अक्षर गुड़िक समान केस रे रहिबा आवश्यक एबे इठारे बड़ अक्षर रे टी एवं छोट अक्षर रे HERE टाइप करो तापरे फाइंड ऊपर क्लिक करो या परे यस ऊपर क्लिक करो एबे देखि परिबो या तुम्हारा फाइल रे हाइलाइट हेउची कारण तुम्हें जो शब्द टाइप करी छो ता सठिक अटे एबे इठारे रिप्लेस विथ HERE टाइप करो तापर रिप्लेस ऊपर क्लिक करो एबे यस ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो ता इठारे रिप्लेस होई जाइछि एही परि भाबरे तुम्हें फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो वर्तमान तुम्हारा पाराग्राफ रे फॉर्मेटिंग रो अभ्यास करिबा पई टेक्स्ट वाइज प्रथमे प्रथम शब्द को सिलेक्ट करो एवं फॉन्ट साइज ऑप्शन को जाई एहार साइज को बड़ करो जे बळे वीडियो रे देखा जाई छी से बळे ए दुटी शब्द को सिलेक्ट करो एवं अंडरलाइन ऑप्शन को जाई क्लिक करो जा द्वारा एथिरे अंडरलाइन आसी जिवो से परि ए दुटी शब्द को सिलेक्ट करो या परे तुम्हारा कर्सर को फॉन्ट कलर ऑप्शन पाखो को नहीं क्लिक करो एवं एथि मध्यरो गोटे कलर को सिलेक्ट करो जा द्वारा एहार कलर चेंज होई जिवो से बळी परवर्ती दुईटी शब्द को सिलेक्ट करो एबे फॉन्ट स्टाइल ऑप्शन पाखो को जाई एठारो गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो से परी एठारे सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो देखा जाय छी एवं पुनर्बार फॉन्ट स्टाइल ऑप्शन को जाई आउ गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो से बळी एठारे ए शब्द गुडी को सिलेक्ट करो या परे हाइलाइटिंग कलर ऑप्शन पाखो को जाई क्लिक करो एवं एहा मध्यरो जे कोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक जो भाई वीडियो देखा जाय छी
एहिपरि भाबरे तुम्हें तुम्हार टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ को फॉर्मेटिंग करी परिबो। आजिरो क्लास एठारे शेष हैला, जाओ एवं तुम्हार फाइल को सेव करो एवं तापरे तुम्हार कंप्यूटर को सठिक भाबरे बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें राइटर थ्री मॉड्यूल रे सिखिथिबा किछि ऑप्शन गुडीकर अभ्यास करिलो। परवर्ती क्लास रे तुम्हें समस्ते गोटे प्रैक्टिकल परीक्षा देव, तुम्हें समस्ते प्रैक्टिकल परीक्षा रे उपस्थित रहिबो। तापरे कंप्यूटर शिक्षा द्वारा तुम पाई गोटे लिखित परीक्षा करा जिवो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती